मैं बाल कभी बैरागी जी की कविता अपनी गंध नहीं बेचूंगा, जिसका मुख्य भाव है स्वाभिमान। उसको लेकर उपस्थित हूँ, आइए स्वागत। चाहे सभी सुमन बिक जाए, चाहे ये उपवन बिक जाए, चाहे सभी सुमन बिक जाए, चाहे ये उपवन बिक जाए, चाहे सौ फागुन बिक जाए, चाहे सौ फागुन बिक जाए, मैं अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, चाहे सभी सुमन बिक जाए। कुछ कहता है, जिसका ने गोद खिलाया, जिसको पल ने भी अरुणाई, लक्ष्मण जैसी चौकी देकर जिन कांटों ने जान बचाई, इनको पहला हक आता है, इनको इनको पहला हक आता है, चाहे मुझको नोचे तोड़े, चाहे जिस मामिन से मेरी पंखुड़ियों के रिश्ते जोड़े, ओ मुझ पर मंडराने वालों, मेरा मोल लगाने वालों, जो मेरा संस्कार बन गई वो सौगंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, हाँ अपनी गंध नहीं बेचूंगा, चाहे सभी सुमन बिक जाए। मौसम से क्या लेना मुझको, ये तो आएगा जाएगा, ताता होगा तो दे देगा, खाता होगा तो खाएगा, कोमल भवरों के सुर सरगम, पतझारों का रोना धोना मुझ पर क्या अंतर लाएगा, पिचकारी का जादू टोना, ओ नीलम लगाने वालों, पल पल दाम बढ़ाने वालों, मैंने जो कर लिया स्वयं से वो अनुबंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, चाहे सभी सुमन बिक जाए। मुझको मेरा अंत पता है, पंखुड़ी पंखुड़ी झर जाऊंगा, लेकिन पहले पवन परिसंग एक एक के घर जाऊंगा, भूल चूक की माफी लेगी सबसे मेरी गंध कुमारी, उस दिन ये मंडी समझेगी, अरे किसको कहते हैं खुदारी, पिटने से बेहतर मर जाऊं, अपनी माटी में झर जाऊं, मन ने तन पर लगा दिया जो, मन ने तन पर लगा दिया जो, वो प्रतिबंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, चाहे सभी सुमन बिक जाए। और अंत में कवि कहते हैं कि मुझसे ज्यादा अहम भरी है, मुझसे ज्यादा अहम भरी है, ये मेरी सौरभ अलबेली, नहीं छूटती इस पगली से नील गगन की ऊंची हवेली, सूरज जिसका सर सहलाए उसके सर को नीचा कर दूं, ओ प्रबंध के विक्रेताओं, महाकाव्य के ओ क्रेताओं, यह व्यापार तुम्ही को शुभ हो, मुक्तक छंद नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, चाहे सभी सुमन बिक जाए, चाहे ये उपवन बिक जाए, चाहे सौ फागुन बिक जाए, चाहे सौ फागुन बिक जाए, मैं अपनी गंध नहीं बेचूंगा, अपनी गंध नहीं बेचूंगा, मैं अपनी गंध नहीं बेचूंगा।